शीर्षक। जादुई घड़ी। एक दिन राहुल को कबाड़ में एक पुरानी घड़ी मिली। जैसे ही उसने घड़ी पहनी, समय रुक गया, सब कुछ थम गया था। राहुल ने इसका खूब फायदा उठाया। उसने परीक्षा के पेपर देख लिए, दोस्तों की मदद की और एक चोर को भी पकड़ लिया। लेकिन घड़ी का जादू सिर्फ 1 घंटे तक ही चला। जैसे ही समय फिर से चला, सब कुछ पहले जैसा हो गया। राहुल ने समझा कि असली जादू समय का सही उपयोग करना है। अब वह हर पल को समझदारी से जीता है, बिना किसी जादुई घड़ी के।